अस्सलाम वालेकुम गाइस की हाल है। आज तुहानू एक नवी ट्रिक दसदे हैं कार्बोरेटर के बारे। कार्बोरेटर आया साढ़े कोल। एक तो ये तेल बहुत ज़्यादा पींदा है, एक स्लो नहीं खलोंदा। तो अज तुहानू कूलिया ला के विखाने। इस तरह का काला खड़पेचा ले लेना है। खड़पेचा है इस जगह पर ला के ये मदद नाल तुसी ये ठीक कर सकते हो। आप ही एक खड़पेचा आम लाभ जाता है, कोई नहीं मसला आता। खड़पेचा लैके तुहानू विखा रहे हैं। यह देख ले जस्टर नो, इन्हों की कोई ज़रूरत नहीं। असी हूँ बारों बार एक जैट लाने मसलन पेच का, तो ये तुम ठीक करके देखो मुकम्मल स्टार्ट करके सारा चेक कराने। मोटरसाइकिल बिल्कुल रेस ठीक काम करे जी, सब कुछ बिल्कुल फिट हो गया, ज़्यादा बेफिक्र हो जाए इस टाइम।